तो हेलो एवरीवन, कैसे हो? फिर से एक नई वीडियो के अंदर स्वागत है। तो आज का मेरा वीडियो का टॉपिक ये है कि कभी कभार हमने महसूस करा होगा जब हम रिवर्स गियर लगाते हैं कार में तो एक क्लटरिंग सी नॉइस करता है, यानी कि खड़च जैसी आवाज आती है। चाहे वो जितना भी परफेक्टली कर ले, वो आवाज किस वजह से आती है? और कभी कभार हमने नोटिस करा होगा कभी कभार गियर नहीं भी लगता, यानी कि रिवर्स हम लगाने की कोशिश करते हैं तो वो बीच में ही अटक जाता है। ठीक है, वो इतनी अच्छी तरह यानी कि स्मूथली नहीं लग पाता जैसे कि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ ऐसे लग पाते हैं। तो मैं आज आपको यही बताऊंगा। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले ही आपको कहना चाहूंगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो पूरी देखना, लाइक शेयर करना। तो देखो, जब हम यानी कि जो फॉरवर्ड मूविंग गियर्स हैं वो हैं इसके अंदर 5 गियर है। न्यूट्रल को चलो छोड़ देते हो तो कुछ गियर नहीं होता। तो जो 5 गियर हैं, तो जो हमारा गियर बॉक्स होता है उसके अंदर एक यानी कि आप मानो सिंक्रोनाइजर लगा होता है। सिंक्रोनाइजर क्या होता है? वो एडजस्ट करता है स्पीड ऑफ द शेड सो दैट वी कैन एडजस्ट गियर क्विकली। यानी कि वो एडजस्ट करता है जो शेफ्ट होती है उसकी स्पीड को, जिससे कि हम गियर अच्छी तरह लगा पाए। ये होती है जो हमारी गियर स्टिक, ये उसके साथ कनेक्ट है जो इंजन के अंदर यानी कि गियर बक्सा होता है जो गाड़ी का गियर बॉक्स, तो उसके साथ कनेक्ट है। मैं आपको खोल के नहीं दिखा सकता, नीचे इसकी सारी यानी कि वायर वगैरह डली होती है स्टील की। तो चलो गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं और देखते हैं अगर यानी कि माइक है जो जस्टिफाई कर पा रहा है आवाज को तो सही है, नहीं तो मैं थोड़ा सा देखता हूँ, करके देखता हूँ, थोड़ा जुगाड़ लगाता हूँ कि आपको आवाज आ पाए। हालांकि वैसे तो आ ही जाएगी आवाज, क्योंकि वो कटर जैसी आवाज करता है, खड़च खड़च जैसी। तो चलो गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं। तो चलो कर ली। तो मैंने क्लच प्रेस कर लिया। फिर देखो, पहले मैं फर्स्ट लग गया, फर्स्ट कोई आवाज नहीं, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ। तो आपने देख लिया कोई वो नहीं है क्लटरिंग नॉइस वगैरह। ओके, और जैसे ही मैं रिवर्स लगाऊंगा तो देखना थोड़ी सी आवाज, हल्की सी इधर वाइब्रेशन भी है एकदम। एक तो झटके से आवाज आती है और खड़ाचे जैसी आवाज आती है, देखना फिर से। अब अंदर से पता नहीं कैसा आ रहा है, पर मैं एक बार थोड़ा सा बाहर से आपको साउंड सुनाने की कोशिश करता हूँ। तो आप थोड़ा सा इधर से देखना। तो मैं माइक एक बार इधर रख देता हूँ, अगर आपको आवाज आए तो। अब देखो, ये एडजस्ट नहीं हो रहा कभी कभार। ठीक है, और इनमें बिल्कुल सही चल रहा है, गाड़ी चल रही है आगे वगैरह। ठीक है, अब न्यूट्रल है। और अभी देखना कैसी क्लटरिंग सी नॉइस करेगा। मैं एक बार चलो आपको बाहर से सुनाई देता हूँ, माइक हटा लेता हूँ मैं। तो अब आप थोड़ा सा इधर, अब पता नहीं कैमरा कैसा जस्टिफाई कर पा रहे। तो आ रही है आवाज, थोड़ा सा नीचे से आप अगर देख पाओ तो। हाँ, अब आ रही है आवाज। तो बहुत बारी मैंने करके दिखा दिया। तो ये आवाज किस चीज की होती है? तो मैंने आपको बताया था जो हमारे फॉरवर्ड गियर होते हैं उनके अंदर सिंक्रोनाइजर लगा होता है। कहने का मतलब ये है कि मेरा जो यानी कि जो फॉरवर्ड गियर है, इसके 5 गियर, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ, इनके अंदर एक यानी कि जो होती हैं चूड़ियां होती हैं जो गियर की, जिसे हम कह देते हैं, तो उनकी जो होती है ना टीथ होते हैं, वो यानी कि तिरछे लगे होते हैं। ऐसे मैं इमेज डाल दूंगा तो उसमें आपको परफेक्ट दिख पाएगा, ऐसे नहीं। मतलब मैं थोड़ा सा चलो समझा देता हूँ, जिससे मैं एक डायग्राम चलो दिखा दूंगा, यानी कि शो कर दूंगा इसके अंदर, तो आप तब देखना। तो एक यानी कि तिरछे लगे होते हैं जिनके साथ वो कनेक्ट होता है आपस में। और जो होता है हमारा रिवर्स गियर, उसके अंदर लगा होता है स्लाइडिंग वाला, उसके अंदर कोई सिंक्रोनाइजर वगैरह नहीं होता, क्योंकि एक ही रिवर्स यानी कि रिवर्स में एक ही स्पीड होती है इसकी गाड़ी की। ठीक है,
तो रिवर्स के अंदर सिंक्रोनाइजर नहीं होता, और इसके अंदर टीथ वाले यानी कि कैसे बताऊं आपको मैं, जो टीथ होती हैं वो आपस में कनेक्ट होती है। जैसे कि आपने कभी देखा हो, जैसे गोल गरारी होती हैं वो आपस में दोनों चिपकी हुई होती हैं, और वो टीथ होते हैं वो ऐसे दोनों घूमते रहती हैं। तो ऐसा होता है कुछ इसके अंदर का। और कभी कभार जो नहीं शिफ्ट हो पाता, ये सिंक्रोनाइजर की वजह से नहीं हो पाता। और एक जो हम गलती करते हैं जिससे कि गियर बॉक्स डैमेज होता है, वो होती है, गाड़ी आगे बढ़ रही है, गाड़ी अच्छी तरह रुकी नहीं, तभी रिवर्स गियर लगाने की कोशिश कर रहे हो। तो क्यों कर रहे हो? जब व्हील आगे घूम रहे हैं, फॉरवर्ड के अंदर घूम रहे हैं, हम रिवर्स लगा रहे हैं, क्लच दबा के ही लगा रहे हैं चाहे, फिर भी गियर बॉक्स के ऊपर जोर तो पड़ ही रहा है, क्योंकि वो जो आगे चल रहे हैं टायर, उनके अंदर यानी कि फर्स्ट गियर लगा मान लो, तो हम फर्स्ट से सीधा रिवर्स में करेंगे तो आप देख लो सिंक्रोनाइजर से सीधा स्लाइडिंग में आएंगे तो कितना जोर पड़ेगा उसके ऊपर। तो यही था मेरा आज का वीडियो का टॉपिक। अगर बार बार रिपीट करूंगा वीडियो लंबी हो जाएगी। होप करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा। देखो ये हर गाड़ी के अंदर होती है, ये नहीं है कि अल्टो वैगनर ये होगी सस्ती गाड़ियां, इनके अंदर हर गाड़ी के अंदर होगी। और आपने फेस भी करी होगी, चाहे जितनी महंगी कार ले लो। ऑटोमेटिक का कुछ नहीं कह सकते, मैनुअल की बात कर रहा हूँ। कभी ना कभी तो फेस करी होगी, या नई गाड़ी होगी उसमें नहीं होगी, जैसे जैसे पुरानी होती रहेगी उसमें भी होना चालू हो जाती है। हालांकि नई में भी होती है बहुत दिक्कत, चाहे हमने क्लच एंगेज किया हो फिर भी थोड़ा सा अटकते हैं गियर। तो ये कुछ होता है इसके पीछे की साइंटिफिक रीजंस। तो मैंने आपको बता दिया। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।